एक कहानी थी कि जिसके ना रिपीटिव टाइटल है लग कि हाई रब्बा हाई रब्बा जब कुछ भी बुरा होता है पोचते हैं कि हाई रब्बा हाई रब्बा कि माथे पे बिंदी थी हाई रब्बा माथे पे बिंदी थी है रबा जुल्फें वो काली थी है रबा उसका वो कहके मुकरना यू ये कहानी मेरी थी है रबा नजरें जुकाना था है रबा यूहामी भरना था है रबा सवरना उसका यू मेरे लिए फिर करना बहाना था है रबा शीशा भी कहता था है रब्बा अरे मेरा दिल धड़कता था है रब्बा यू रोम रोम में बसना उसका मुझे जिन्दा रखता था है रब्बा फिर गए उसके शहर यू है रब्बा तूटा कहर यू है रब्बा तय हुआ था मिलना ये वादा था पर मैं गया सी हर यू है र पुकारा था उसको यू है रब्बा उसने दम तोड़ा इन हाथों में मैं क्या ही करता वो है रब्बा खुदा भी रोया था वो है रब्बा उसने दर्द को देखा था है रब्बा पर क्यों छीना मेरे प्यार को यूँ यही पूछा मैंने था है रब्बा ये बातें पुरान एक होता है कि जब आप इश्क में काम्याब हो जाएं और काम्याबी के बाद इश्क करें तो दोनों बहुत अलग होते हैं दोनों इतना अंतर होते हैं कि जब आप इश्क में काम्याबी हासिल करते हैं तो बड़ी मुश्किल से मिलती है और काम्याबी के बाद इश्क करते हैं तो बड़ा असानी से मिलता है तो उसके उपर था कि इश्क में काम्याबी क्या होती है कि इश्क में काम्याबी है उनसे अधूरी मुलाकात इश्क में काम्याबी है उनसे अधूरी मुलाकात जब मेरा जीना मरना हो उनकी करामात, जब उनके एक इशारे पे बगावत कर दे ये दिल, तब मेरे जहन में हो जाते हैं जंगे हालात, जब उनके चहरे पे आजाए हसी किसी गैर को देख, खलने लगे वो हसी और बेकाबू हो जाते ख्यालात, जब उनके सितम भी लगने मोत का पैगाम कि जब उनकी जुबा से निकले मेरी मोत का पैगाम जब खुदा दे दे मुझे इतनी से खहरात कि उनका जनाजा उठे उनके घूंगट के साथ कि मेरा जनाजा उठे उनके घूंगट के साथ कि मेरा जनाजा उठे उनके घूंगट के साथ जब घर के सामने से ग नाकंत तब मैं हो जाओं इसक में काम्याब और फूलों की बरसाथ हो फूलों की बरसाथ